तो हेलो गाइस, मेरा नाम है ओम और आप देख रहे हैं RX100 मेंबर चैनल। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं सुजुकी मैक्स 100 कन्वर्ट इनटू यामाहा RX100। ये जो गाड़ी है आप देख रहे हैं ये है सुजुकी मैक्स 100। आपको ये कहीं से भी सुजुकी मैक्स 100 नहीं लगेगी। इसको हमने कन्वर्ट किया है RX100 में। इसका टाकी पैनल सब चेंज है। तो अगर मैं बात करूँ तो इसका क्या क्या चेंज हुआ है, तो इसका टैंक और पैनल और साइलेंसर, बाकी लाइट वाइट तो सब चेंज हुआ ही है। चेंज करने में थोड़ा सा दिक्कत आता है, जो कि मैं आपको बता दूं कि दिक्कत इसमें क्या आता है कि हमारा जो साइलेंसर है, मतलब जो सुजुकी में होता है, वो उसका फिटिंग अलग होता है और अपने RX का फिटिंग अलग होता है। तो जो साइलेंसर है वो बैठाने में बहुत तकलीफ आती है। टैंक को कुछ तकलीफ नहीं आती, टैंक आसानी से बैठ जाता है RX का। और बाकी तो मैंने मैक व्हील चेंज किया है, इससे गाड़ी का लुक अच्छा आ जाता है और ये कहीं से भी सुजुकी नहीं दिखती है। और बाकी मीटर, लाइट, हेडलाइट मैंने चेंज की है। बाकी तो सब वैसा ही है। सीट चेंज किया है और अपना बाकी नॉर्मल चीज़ें, मिरर विरर वो। तो दोस्तों, मैं आपको इसका एक बार साउंड भी सुना देता हूँ, क्योंकि हमने है RX का साइलेंसर डाला है सुजुकी में, तो कैसा साउंड आता है क्या है मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि जो है सुजुकी का साइलेंसर अलग आता है और इसका अलग आता है। अच्छा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो मैं आपको चालू करके दिखा देता हूँ। तो गाइज, अब बात करते हैं हम इसके प्राइस का, मतलब इसको बनाने में कितना खर्चा आया है, मतलब क्या क्या इसमें। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये सुजुकी मैक्स 100 है, तो इसको हमें RX में कन्वर्ट करना पड़ा। तो इसके लिए हमें खर्चा लगभग से लगभग आपके गाड़ी के ऊपर निर्भर है, मतलब आपकी ओरिजिनल RX है या सुजुकी है। अगर ओरिजिनल RX आपके पास है तो आपको कम से कम एकदम प्रॉपर प्रॉपर रिस्टोर करना है तो आपको 30 से 35 हज़ार रुपया खर्चा आ ही जाएगा। और इसको मुझे RX में कन्वर्ट करने के लिए मुझे 25 से 30 हज़ार का खर्चा आया है, क्योंकि मैंने मैकविल नया डाला है। साइलेंसर, टैंक, पैनल, लाइट वाइट सब नया है। खाली इस गाड़ी में खाली सुजुकी का इंजन इस गाड़ी में है। बाकी मीटर, लाइट सब मैंने RX का ही डाला है। आप देख सकते हैं मीटर, लाइट सब, टैंक सब मैंने RX का ही डाला है। तो गाइज, कमेंट करके बताना आपको ये गाड़ी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।